दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ईयरबड्स से लाउड म्यूजिक सुनने से आप अपनी सुनने की शक्ति भी खो सकते हैं। आइए जानते हैं इस 3D वीडियो में, जो बिल्कुल आसान है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले हे श्री राम, जो भी मेरी वीडियो को लाइक करे या सब्सक्राइब करे, उसके माता पिता की उम्र बढ़ा देना। और आप लाइक या सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम लिख दीजिए। हमारे कान में 3 पार्ट्स होते हैं जिनसे साउंड वेव्स होकर गुजरती है। आउटर ईयर, मिडिल ईयर और इनर ईयर। हमारी इनर ईयर में टाइनी हेयर सेल होती है। साउंड वेव्स हमारे कान में घुसती है और ईयर ड्रम से टकराती है, जो वाइब्रेशन बनाती है। और यह वाइब्रेशन टाइनी हेयर सेल से होकर गुजरती है, जिससे हमारे ब्रेन को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स जाते हैं। और जब हम तेज वॉल्यूम में साउंड को सुनते हैं तो साउंड वेव्स की फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है, जो हमारी इनर ईयर में प्रेजेंट टाइनी हेयर सेल को डैमेज कर देती है, जिससे और हमें सुनाई देना बंद हो जाता है।